जिला विकास आयुक्त बांदीपुर खुर्शीद अहमद सनाई ने आज अधिकारियों की टीम के साथ सोडनारा गेंज, हाजिनवंड, सुंबरशम और झेलम नदी के तट पर रहने वाले अन्य गांवों का दौरा किया। डीसी ने विभिन्न मौजूदा पार्ट संरक्षण कार्य का निरीक्षण किया और संबंधित इंजीनियरों को इन सुरक्षा कार्य के निर्माण को तेज करने के निर्देश दिए।